ऑस्ट्रेलिया में खांसी के सिरप को लेकर अलर्ट। 55 से ज्यादा प्रोडक्ट पर सरकार की सख्ती। सर्दी खांसी की दवाओं पर थेराप्यूटिक गुड एडमिनिस्ट्रेशन यानी TGA क्यों लगा रहा बैन। थेराप्यूटिक गुड एडमिनिस्ट्रेशन ने ऑस्ट्रेलियन रजिस्टर ऑफ थेराप्यूटिक गुड से फॉल्कोडाइन युक्त 55 उत्पादों को रद्द कर दिया है। इसका कारण आपका जानना बहुत जरूरी है। आखिर 55 से ज्यादा खांसी की दवाइयां क्यों बैन की जा रही हैं? इसका कारण यह है कि इन 55 उत्पादों में फॉल्कोडाइन पाया गया है, जिसमें कॉड्रल, बाइसोल्वन और बेनेड्रिल जैसी सूखी खांसी की दवाइयां शामिल हैं, जो पूरे ऑस्ट्रेलिया में बेची जाती हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें कि फॉल्कोडाइन एक कफ सप्रेसेंट है जो सूखी खांसी को नियंत्रित करने और रोकने में मदद करने के लिए मस्तिष्क में खांसी केंद्र पर चुनिंदा रूप से काम करता है। फॉल्कोडाइन का सेवन करने से मरीज को चक्कर आना, उत्तेजना, उल्टी, कॉन्स्टिपेशन और कई तरह की स्किन एलर्जीज होने की संभावनाएं रहती हैं। TGA ने कहा कि एक सुरक्षा जांच में सामान्य एनेस्थीसिया के दौरान उपयोग की जाने वाली कुछ दवाओं से एनाफिलेक्टिक प्रतिक्रियाओं का जोखिम बढ़ गया है। TGA को ऑस्ट्रेलिया में 50 रिपोर्ट की जानकारी है, जहां कुछ लोगों को सामान्य एनेस्थीसिया के दौरान न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकर्स के लिए फॉल्कोडाइन से संबंधित एनाफिलेक्टिक प्रतिक्रिया होने का संदेह हो गया था। वहीं दूसरी तरफ एलर्जी की गंभीर प्रतिक्रिया के कारण एक व्यक्ति की मौत हो गई। इस वजह से TGA ने ऑस्ट्रेलिया में बिक्री के लिए खांसी की दवाओं पर बैन लगा दिया। TGA के प्रमुख एडजंक्ट प्रोफेसर जॉन स्कैरिट ने आग्रह किया कि अगर किसी भी व्यक्ति ने फॉल्कोडाइन दवाएं ली हैं तो वह अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। उन्होंने बताया कि सूखी खांसी के इलाज के लिए सुरक्षित विकल्प उपलब्ध हैं और उपभोक्ताओं को सलाह के लिए अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से पूछना चाहिए। वह उपभोक्ताओं को यह जांचने की सलाह देते हैं कि क्या सर्दी और फ्लू की दवाओं में पहले से ही फॉल्कोडाइन है और डॉक्टर या फार्मासिस्ट से वैकल्पिक उपचार सुझाने के लिए भी कहा। और जानकारी के लिए TGA के द्वारा जारी की गई लिस्ट को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं।